हेलो एवरीवन, वेलकम टू अंजिशा स्टडीज़। हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर की द्वारा कुछ प्रेस नोट जारी किए गए हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इवैल्यूएशन शेड्यूल फॉर द पोस्ट ऑफ सुपरवाइजर, पोस्ट कोड है यहाँ पे 782। तो यहाँ पे 2 कैंडिडेट्स के लिए इवैल्यूएशन शेड्यूल जारी किया गया है 02/10/2022। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं February 10 में आपकी यहाँ पे इवैल्यूएशन होने वाली है। और यहाँ पे नेक्स्ट अपडेट रहने वाली है जो कि रहेगी विजुअली इम्पायर्ड पर्सन के लिए, टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए। तो यहाँ पे बताया गया है कि उन्हें अभी आने की ज़रूरत नहीं है, उनके लिए नेक्स्ट टाइम यहाँ पे इमीडिएटली सेपरेटली यहाँ पे टाइपिंग स्किल टेस्ट की डेट अनाउंस की जाएगी। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो ये अपडेट रहने वाली है JOIT, पोस्ट कोड यहाँ पे 817। तो यहाँ पे ये अपडेट है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक किए बिना मत जाइएगा। थैंक यू सो मच एवरीवन।